आज हमारी गाड़ी में क्लच की प्रॉब्लम आई है। ड्राइवर की ये कंप्लेंट है कि पीछे क्लच में बहुत साउंड आ रहा है। मैं आपको गाइस दिखा देता हूँ क्लच क्या। ये रहा, ये क्लच है हमारा। इस क्लच में बहुत साउंड आ रहा है, जिसकी वजह से ये गाड़ी रोड पे चलती है, ट्रैफिक में साउंड बहुत आता है। इसके गाड़ी के पीछे आने वाले जाने वालों को बहुत साउंड आता है और ड्राइवर को भी दिक्कत होती है। तो हम इस क्लच के बारे में बताएंगे आपको। ये क्लच हमको चेक करना है, इसमें दिक्कत क्या है, इसके बारे में बताते हैं हम आपको अपनी वीडियो में। आपका अपना भाई कूल बाबा चैलेंज के गाइस, मैं आपको ये दिखाना चाह रहा था कि क्लच में क्या दिक्कत है। देखो क्लच में ये साउंड है, क्लच में ये प्रॉब्लम आ रही है। इस क्लच में बेयरिंग की समस्या लग रही है मुझे। इसको खोलेंगे, देखेंगे क्या प्रॉब्लम है और इसको सोल्व करेंगे प्रॉब्लम को। अगर ये बेयरिंग, क्लच हम उतार चुके हैं, क्लच ये रखा नीचे, ये ले रहे भाई। इस क्लच में ये देखो, ये जाम हो रहा है, ये देखो ये घूम नहीं रहा, ये रुक रहा, ये बेयरिंग की समस्या। अब हम इसको खोलेंगे। ये इसके 6 बोल्ट खोलेंगे 5 की एलन की से। इसको वहाँ लेके आ, इधर यहाँ रख। ये गाइस अब इसका क्लच खोलेंगे, अब इसको देखेंगे इसमें क्या समस्या है बेयरिंग में। ये देखो गाइस, ये खोल रहे हैं। इसमें 5 के एलन की के लगे हुए हैं बोल्ट। ये इसमें पुल्ली में लगा हुआ है, ये पुल्ली खोल रहे हैं इसकी। फिर इस क्लच को देखेंगे और घुमा के। ये गाइस क्लच खुल चुका है, अभी ले जा रहे हैं इसे रिपेयरिंग के लिए। स्टोर में दिखा के ले जा रहा हूँ। ठीक है भाई, ले जाओ। हेलो गाइस, क्लच ले गए, क्लच रिपेयरिंग वाले। अब क्लच आएगा दूसरा, वो लगाएंगे हमारे बबलू भाई। अपने बारे में कोई परिचय नहीं दिया आपने कभी, बस खाली आप अपने बारे में तो बताओ कुछ। भाई मेरा नाम बबलू पांचाल है, उसमें टाटा मोटर्स में काम करता हूँ। मैं एसी मैकेनिक हूँ। वही अभी क्लिच खोला है हमने, क्लिच देखा, क्लिच जाम निकला, मैंने घुमा के देखा, बिल्कुल एकदम से जाम हुआ पड़ा था। अब ये खोल के नया चेंज करेंगे। अब मैं नया लेने जा रहा हूँ, बाकी मैं आपको भी बताता हूँ।